से इस भव्य आयोजन में उपस्थित सभी विद्वत जनों का हार्दिक अभिवादन। मैं प्रियंका पोखरे कक्षा 12 विज्ञान संकाय में अध्ययनरत हूँ। मैं चावला खेल स्थित DAV विद्यालय में पढ़ती हूँ। बचपन से ही हिंदी भाषा के प्रति, इसमें रचित साहित्य और कविताओं के प्रति मेरी अत्यंत रुचि रही है। आज इस मंच से मुझे हिंदी कविता वाचन का जो अवसर प्रदान किया गया है, उसके लिए मैं आयोजकों की आजीवन आभारी रहूंगी। आज मैं दो कविताएं प्रस्तुत करने जा रही हूँ। मेरी पहली कविता का शीर्षक है अब गोविंदा आएंगे, जिसके रचनाकार हैं पुष्यमित्र उपाध्याय। यह कविता मेरे लिए अत्यंत प्रिय है, क्योंकि यह नारी सशक्तिकरण को रचा गया है। कविता कुछ इस प्रकार है। छोड़ो मेहंदी खड़ग संभालो, खुद ही अपना चील बचा लो। द्युत बिछाए बैठे शकुनी, मस्तक सब बिक जाएंगे। सुनो द्रौपदी शस्त्र उठा लो, अब गोविंद ना आएंगे। सुनो द्रौपदी शस्त्र उठा लो, अब गोविंद ना आएंगे। कब तक आस लगाओगी तुम, कब तक आस लगाओगी तुम बिके हुए अखबारों से। कैसी रक्षा मांग रही हो, कैसी रक्षा मांग रही हो दुशासन दरबारों से। स्वयं जो लज्जा हीन पड़े हैं, स्वयं जो लज्जा हीन पड़े हैं वे क्या लाज बचाएंगे। सुनो द्रौपदी शस्त्र उठा लो, अब गोविंद ना आएंगे। कल तक केवल अंधा राजा, कल तक केवल अंधा राजा आज गूंगा बहरा भी है। कल तक केवल अंधा राजा आज गूंगा बहरा भी है। होर सीधे हैं जनता के कानों पर पहरा भी है। तुम्ही कहो ये अश्रु तुम्हारे, तुम्ही कहो ये अश्रु तुम्हारे किसको क्या समझाएंगे। सुनो द्रौपदी शस्त्र उठा लो, अब गोविंद ना आएंगे। सुनो द्रौपदी शस्त्र उठा लो, अब गोविंद ना आएंगे, अब गोविंद ना आएंगे। मेरी दूसरी कविता का शीर्षक है मैं तूफानों में चलने का आदी हूँ, जिसके रचनाकार हैं पद्मश्री गोपालदास नीरज। कविता कुछ इस प्रकार है। मैं तूफानों में चलने का आदी हूँ, तुम मत मेरी मंजिल आसान करो। मैं तूफानों में चलने का आदी हूँ, तुम मत मेरी मंजिल आसान करो। हैं फूल रोकते कांटे मुझे चलाते, मरुस्थल पार चलने की चाह बढ़ाते। सच कहता हूँ मुश्किलें जब ना होती हैं मेरे पत्तब चलने में भी शर्म। सच कहता हूँ मुश्किलें जब ना होती हैं मेरे पत्तब चलने में भी शर्माते। मेरे संग चलने लगे हवाएं जिसे तुम पद के कण कण को तूफान करो। मैं तूफानों में चलने का आदि हूँ, तुम मत मेरी मंजिल आसान करो। अंगार अधर पे धर मैं मुस्काया हूँ, अंगार अधर पे धर मैं मुस्काया हूँ। मैं मरघट से जिंदगी बुला के लाया हूँ। हूँ आप पिछौनी खेल चला किस्मत से सौ बार मृत्यु के गाल चूम आया हूँ। है नहीं स्वीकार दया अपनी भी तुम मत मुझ पर कोई एहसान करो। मैं तूफानों में चलने का आदी हूँ, तुम मत मेरी मंजिल आसान करो। शम के जल से राह सदा सींचती है गति की मशाल आज ही नहीं हंसती है। शोलों से ही श्रृंगार पथिक का होता है मंजिल की मांग लहू से ही सचती है। पक्की गति बढ़ती है छाले छिलने से तुम पक पक पर चलती चट्टान भरो। मैं तूफानों में चलने का आदि हूँ, तुम मत मेरी मंजिल आसान करो। फूलों से जग आसान नहीं होता है रुकने से पग गतिवान नहीं होता है। अवरोध नहीं तो संभव नहीं प्रगति भी वह नाश जमा निर्माण नहीं होता है। मैं बसा सकूं नवस्वर धरा पर जिससे
मैं बसा सकूं नव स्वर्ग धरा पर जिससे तुम मेरी हर बस्ती वीरान करो। मैं तूफानों में चलने का आदि हूँ, तुम मत मेरी मंजिल आसान करो। मैं पंथी तूफानों में राह बनाता, मैं पंथी तूफानों में राह बनाता, मेरा दुनिया से केवल इतना नाता। वह रोकती है मुझे अवरोध बिछाकर, मैं ठोकर उसे लगाकर बढ़ता जाता। मैं ठुकरा सकूं तुम्हें भी हंसकर जिससे, मैं ठुकरा सकूं तुम्हें भी हंसकर जिससे तुम मेरा मन मानस पाषाण करो। मैं तूफानों में चलने का आदि हूँ, तुम मत मेरी मंजिल आसान करो। मैं तूफानों में चलने का आदि हूँ, तुम मत मेरी मंजिल आसान करो। धन्यवाद।